Hello everyone, welcome to Tamuz IAS. Today we are here to cover the most important aspect of the WBCS syllabus and the syllabus of the exams which is conducted in the West Bengal, which is the demographic profile of West Bengal, that is census 2011. So census 2011 related facts WBCS mein poocha jata hai, WBPSC ke koi bhi exams mein ye census related facts poocha jata hai. So for this reason, census facts are very important. So in this video, we will be covering all the census related facts, including the previous year's questions, which has come from this census related topic. So for this reason, watch this video till the end. This video is going to be very short. So having said that, let us begin the video. So far as the population of West Bengal is concerned, the West Bengal ka population jo census 2011 ke according hai, that is 9 crore 12 lakh. So this is the population of West Bengal, and out of which male comprises 4.68 crore, and women, which is the female, comprises 4.44 crore. So यहाँ पे males are in higher number than the female in West Bengal, and the state is fourth most populous state. So अगर state का comparison देखोगे, population का comparison देखोगे, then you'll know that the Uttar Pradesh has the highest population, which is around 19 crore. Then comes Maharashtra, then comes Bihar, then comes West Bengal. तो अरेंजिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना भी आपको सीखना होगा. फॉर इंस्टेंस, इफ यू हैव टू अरेंज दी उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार एंड वेस्ट बंगाल इन डिसेंडिंग ऑर्डर ऑफ पॉपुलेशन, द डिसेंडिंग ऑर्डर विल बी दिस. उत्तर प्रदेश पहले आएगा, महाराष्ट्र आएगा, उसके बाद बिहार है, वेस्ट बंगाल, देन मध्य प्रदेश. मध्य प्रदेश में फिफ्थ लार्जेस्ट पॉपुलेशन है, देन तमिलनाडु है, राजस्थान है, कर्नाटका है, गुजरात है, आंध्र प्रदेश है, उड़ीसा है, देन तेलंगाना, केरला, झारखंड, असम, पंजाब, छत्तीसगढ़, हरियाणा एंड दिल्ली. सो दिल्ली इज़ दी यूनियन टेरिटरी विथ हाईएस्ट नंबर ऑफ पॉपुलेशन. सो यहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी भी सबसे ज़्यादा है, पॉपुलेशन भी सबसे ज़्यादा है दिल्ली में, सो फार एज यूनियन टेरिटरीज आर कंसर्न. एंड दिल्ली में द पॉपुलेशन ऑफ दिल्ली इज इवन हायर देन जम्मू कश्मीर एंड उत्तराखंड. सो एज पर 2011 सेंसस. And the least population in any state and UTs in India is in Lakshadweep. So Lakshadweep se mein sabse kam population hai, which is around 64,000 only. So you have to know this point. So Lakshadweep has the least population. And if you consider the states, state mein sabse kam population kahan pe hai? Sikkim mein hai. So union territories mein sabse kam population Lakshadweep mein hai. State mein sabse kam kahan pe hai? Sikkim mein hai. So this is the fact that you need to know. And the West Bengal's population as a percentage of the India's population is 7.54%. So India ka population mein West Bengal ka population kitne contribute karta hai, which is 7.5%. As per census 2011, North 24 Paranas has the highest population of 1 crore. So out of 9 crore population, the North 24 Paranas has the population of 1 crore. So jo Bengal mein jitne bhi population hai, उसका अराउंड 1/10 ऑफ द पॉपुलेशन इज ओनली इन नॉर्थ 24 परगना. सो नॉर्थ 24 परगना इज द मोस्ट पॉपुलेटेड डिस्ट्रिक्ट ऑफ वेस्ट बंगाल, वेयर एज साउथ दिनाजपुर हैज द लीस्ट पॉपुलेशन, जिसमें पॉपुलेशन कितना है, 16 लाख पॉपुलेशन, 16 लाख पॉपुलेशन. सो यू हैव टू नो दिस फिगर. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स इज दैट द पॉपुलेशन, सो 5 डिस्ट्रिक्ट्स विद हाई पॉपुलेशन इन वेस्ट बंगाल कौन कौन सी है, यू हैव टू नो दिस पॉइंट. द डिस्ट्रिक्ट नॉर्थ 24 परगना, वी टॉक्ट अबाउट इट, यहाँ पे सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है. देन कम्स द साउथ 24 परगना, विच हैज़ अराउंड 81 लाख पॉपुलेशन. देन कम्स बर्धमान, देन कम्स मुर्शिदाबाद, देन कम्स वेस्ट मिदनापुर. सो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन नॉर्थ 24 परगना में है, उसके बाद आता है साउथ 24 परगना, उसके बाद बर्धमान. सो बर्धमान, दिस इज एज पर 2011 सेंसस फिगर. नाउ दिस हैज़ बिन डिवाइडेड इंटू टू पार्ट्स. बर्धमान को डिवाइड करके ईस्ट बर्धमान एंड वेस्ट बर्धमान बनाया गया है. सो फॉर दिस रीजन यू हैव टू नो दिस पॉइंट दैट बर्धमान इज नो मोर थर्ड लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट विद द पॉपुलेशन इन वेस्ट बंगाल. बट दिस इज एज पर द 2011 सेंसस, फॉर दिस रीजन दिस इज ट्रू. मुर्शिदाबाद आता है उसके बाद फोर्थ में, उसके बाद वेस्ट मिदनापुर आता है. डिस्ट्रिक्ट विद लीस्ट पॉपुलेशन, सबसे कम पॉपुलेशन साउथ दिनाजपुर में है, वी टॉक्ट अबाउट इट. उसके बाद दार्जिलिंग आता है, उसके बाद कुचबिहार आता है, उसके बाद पुरुलिया आता है, उसके बाद नॉर्थ दिनाजपुर आता है. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग ऑर्डर में याद रखना आपको. अर्बन पॉपुलेशन वेस्ट बंगाल्स 31.87 ऑफ द टोटल पॉपुलेशन इज लिविंग इन अर्बन एरियाज. सो वेस्ट बंगाल के जितने भी पॉपुलेशन है उसमें से 31.87% कहाँ पर रह रहा है, ये अर्बन एरियाज में रह रहा है.
ठीक है. रिमेनिंग पॉपुलेशन विच इज हाउ मच 68.13%. सो दिस परसेंटेज इज द रूरल पॉपुलेशन इन वेस्ट बंगाल. ठीक है, गांव में रह रहा है इतना पॉपुलेशन. सो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. एंड जो ऑल इंडिया एवरेज है जितने पॉपुलेशन अर्बन एरिया में रह रहा है विच इज़ 31.15%. ठीक है, सो ऑल इंडिया एवरेज के कंपेरिजन में वेस्ट बंगाल का पॉपुलेशन जो है ज़्यादातर सिटीज़ में रह रहा है. ठीक है, सो अर्बन पॉपुलेशन ऑफ वेस्ट बंगाल इज़ हायर दैन द नेशनल एवरेज. द डिस्ट्रिक्ट विद हाइएस्ट परसेंटेज ऑफ अर्बन पॉपुलेशन इन इज कलकत्ता. ठीक है, सो कोलकाता इज द पॉपुलेशन विद 100% अर्बनाइजेशन. ठीक है, यहाँ पे 100% पीपल आर लिविंग इन दी अर्बन एरिया. उसके बाद लीस्ट पॉपुलेशन विद अर्बन डेंसिटी इज बांकुड़ा. ठीक है, बांकुड़ा में कहाँ क्या है कि इसमें सबसे लो पॉपुलेशन है, परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन है जो अर्बन एरिया में रह रहा है. फाइव डिस्ट्रिक्ट विद हाई परसेंटेज ऑफ अर्बन पॉपुलेशन. पाँचता डिस्ट्रिक्ट जेटा सब थे बेसि अर्बन पॉपुलेशन आज से फर्स्ट होलो कोलकाता, सेकेंड होलो हावड़ा, उसके बाद आता है नॉर्थ 24 परगना, उसके बाद वर्धमान आता है, दार्जिलिंग आता है. ठीक है, सो कोलकाता सबसे ज़्यादा अर्बन ऑग्लोमरेशन है, उसके बाद हावड़ा में है, उसके बाद नॉर्थ 24 परगना, उसके बाद वर्धमान में आता है, उसके बाद दार्जिलिंग में है. ठीक है, दार्जिलिंग का पोजिशन फिफ्थ है सो फार एज द अर्बन पॉपुलेशन इज कंसर्न. सबसे कम अर्बनाइजेशन कहाँ पर है, बांकुड़ा में, वी टॉक्ट अबाउट इट. उसके बाद कुचबिहार में है, उसके बाद ईस्ट मिदनापुर में है, उसके बाद नॉर्थ दिनाजपुर में है, उसके बाद वेस्ट मिदनापुर में. ठीक है, सो यू हैव टू रिमेंबर दिस पॉइंट. सबसे कम कहाँ पर है, बांकुड़ा में, उसके बाद कुचबिहार है, अगेन आई एम रिपीटिंग इट, उसके बाद मिदनापुर में है, ईस्ट मिदनापुर, उसके बाद नॉर्थ दिनाजपुर में है, उसके बाद वेस्ट मिदनापुर में. ठीक है, जहाँ पर अर्बन पॉपुलेशन सबसे कम है. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज रूरल पॉपुलेशन. रूरल एरिया में कितने पॉपुलेशन है, वी टॉक्ट अबाउट इट. 68.13% ऑफ टोटल ऑफ द बंगाल्स पॉपुलेशन इज लिविंग इन रूरल एरियाज विच इज लोअर दैन द नेशनल एवरेज ऑफ 68.85. सो नेशनल एवरेज में जो है 68.85% ऑफ द पॉपुलेशन इज लिविंग इन रूरल एरियाज. एटा मोने रखते हुए तुम्हारे के फाइव डिस्ट्रिक्ट विद हाई परसेंटेज ऑफ रूरल पॉपुलेशन. ठीक है, सो सबसे ज़्यादा रूरल पॉपुलेशन कहाँ पर है, बांकुड़ा में. ठीक है, सो वी टॉक्ट अबाउट इट, बांकुड़ा में सबसे कम अर्बन पॉपुलेशन है, दैट मीन्स सबसे ज़्यादा रूरल पॉपुलेशन वहीं पे होगा. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ईस्ट कुचबिहार, ईस्ट मिदनापुर, नॉर्थ दिनाजपुर, वेस्ट मिदनापुर. दिस इज फाइव डिस्ट्रिक्ट विथ लो परसेंटेज ऑफ अर्बन पॉपुलेशन है. ठीक है, सो यू हैव टू नो दिस पॉइंट. सो बांकुड़ा में सबसे कम अर्बन पॉपुलेशन है, दैट मीन्स बांकुड़ा में सबसे ज़्यादा क्या होगा, रूरल पॉपुलेशन होगा. फाइव डिस्ट्रिक्ट्स विद लो परसेंटेज ऑफ रूरल पॉपुलेशन. पांच डिस्ट्रिक्ट्स जहाँ पे सबसे कम रूरल पॉपुलेशन है, विच इज द कोलकाता. सो कोलकाता में 100% अर्बन पॉपुलेशन था, उसके मतलब क्या है कि कोलकाता में सबसे कम रूरल पॉपुलेशन है. देन कम्स हावड़ा, ठीक है, देन कम्स नॉर्थ 24 परगना, देन कम्स वर्धमान, देन कम्स दार्जिलिंग. ठीक है, दार्जिलिंग में 60% जो है पॉपुलेशन इज लिविंग इन दी रूरल एरियाज एंड अराउंड 40% इज लिविंग इन दी अर्बन एरियाज. पॉपुलेशन डेंसिटी, वेस्ट बंगाल हैज़ द सेकेंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी इन द कंट्री आफ्टर बिहार. ठीक है, सो बिहार के बाद वेस्ट बंगाल में लार्जेस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी है. ठीक है, सो पॉपुलेशन डेंसिटी का मतलब क्या होता है कि नंबर ऑफ पीपल लिविंग पर स्क्वायर किलोमीटर. ठीक है, सो नंबर ऑफ पीपल लिविंग पर स्क्वायर किलोमीटर इज द पॉपुलेशन डेंसिटी. सो यहाँ पे वेस्ट बंगाल का पॉपुलेशन डेंसिटी सेकंड है आफ्टर बिहार. इन टर्म्स ऑफ एरिया इट इज द 14th लार्जेस्ट. ठीक है, सो एरिया के रेस्पेक्ट में वेस्ट बंगाल का 14th है. ठीक है, कोलकाता हैज़ द लीस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी ऑफ 24,306. ठीक है, सो कोलकाता का जो है पॉपुलेशन डेंसिटी लीस्ट नहीं है, ये हाईएस्ट है. ठीक है, सो कोलकाता पॉपुलेशन डेंसिटी इज हाईएस्ट. फॉर दिस रीजन कोलकाता हैज़ द हाईएस्ट पॉपुलेशन. एंड पुरुलिया डिस्ट्रिक्ट ऑफ द वेस्ट बंगाल हैज़ द लोएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी. ठीक है, सो पुरुलिया में लो पॉपुलेशन डेंसिटी है, कितना है, 468, एंड कलकत्ता में है 24,306. ठीक है, फाइव डिस्ट्रिक्ट्स विद हाई पॉपुलेशन डेंसिटी क्या है, कोलकाता है सबसे ज़्यादा, उसके बाद हावड़ा है, नॉर्थ 24 परगना, हुगली आता है फोर्थ में, फिफ्थ में आता है मुर्शिदाबाद. फाइव डिस्ट्रिक्ट्स विद लो पॉपुलेशन डेंसिटी, पुरुलिया सबसे कम पॉपुलेशन डेंसिटी वाला डिस्ट्रिक्ट है, उसके बाद बांकुड़ा आता है, उसके बाद दार्जिलिंग आता है. ठीक है, जहाँ पे सबसे कम पॉपुलेशन डेंसिटी है. ठीक है, उसके बाद आता है फोर्थ में जलपाईगुड़ी, देन कम्स दी वेस्ट मिदनापुर. सो नाउ यू कैन रिमेंबर पुरुलिया, बांकुड़ा, दार्जिलिंग, जलपाईगुड़ी, वेस्ट मिदनापुर. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इज दी सेक्स रेशियो. अकॉर्डिंग टू रिसर्च 2011, सेक्स रेशियो ऑफ वेस्ट बंगाल इज 950. सो यहाँ पे आउट ऑफ 1000 मेल्स 950 क्या है, फीमेल है. ठीक है, सो दिस इज द सेक्स रेशियो इन वेस्ट बंगाल.
एंड विच इज़ ग्रेटर देन द नेशनल एवरेज ऑफ 943. सो नेशनल में, नेशनल लेवल में जो सेक्स रेशियो क्या है, विच इज़ द 943, ठीक है, विच इज़ हायर देन द नेशनल एवरेज. सो नेशनल स्टेट एवरेज ऑफ द सेक्स रेशियो ऑफ वेस्ट बंगाल इज हायर देन द नेशनल एवरेज. द डिस्ट्रिक्ट विद हाइएस्ट सेक्स रेशियो इन स्टेट इन इज द दार्जिलिंग. सो दार्जिलिंग में सबसे ज़्यादा जो है सेक्स रेशियो है, ठीक है, विच इज़ 970, विच इज़ हायर देन द स्टेट एवरेज. द डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलकाता हैज़ लोएस्ट सेक्स रेशियो, ठीक है. ऑल दो द कोलकाता इज़ द मोस्ट पॉपुलेशन डिस्ट्रिक्ट इन वेस्ट बंगाल, हाईली ऑर्गनाइज डिस्ट्रिक्ट वेयर 100% ऑर्गनाइजेशन इज देयर, द सेक्स रेशियो इज़ वेरी लो, विच इज़ 908, विच इज़ लोएस्ट इन द स्टेट. फाइव डिस्ट्रिक्ट विद हाई सेक्स रेशियो. सो फाइव डिस्ट्रिक्ट जहाँ पे सबसे ज़्यादा सेक्स रेशियो है, फर्स्ट इज दार्जिलिंग, वी टॉक्ट अबाउट इट. उसके बाद मिदनापुर आता है, वेस्ट मिदनापुर, ठीक है. उसके बाद हुगली आता है, देन कम्स मुर्शिदाबाद, देन कम बांकुड़ा, ठीक है. दार्जिलिंग, वेस्ट मिदनापुर, हुगली, मुर्शिदाबाद, बांकुड़ा. फाइव डिस्ट्रिक्ट विद लो सेक्स रेशियो, कोलकाता, देन कम्स ईस्ट मिदनापुर, हावड़ा, नॉर्थ दिनाजपुर, कुचबिहार, ठीक है. सो दीज आर द डिस्ट्रिक्ट विच हैज़ दी लो सेक्स रेशियो. नेक्स्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट, विच इज़ द चाइल्ड पॉपुलेशन रेशियो. चाइल्ड पॉपुलेशन रेशियो रेफर्स टू द चिल्ड्रन बिटवीन द एज ऑफ 0 to 6 ईयर्स, ठीक है. सो चिल्ड्रन जो 0 to 6 ईयर्स के एज में है, उसको चाइल्ड पॉपुलेशन बोला जाता है. द टोटल पॉपुलेशन ऑफ वेस्ट बंगाल इज 1 crore. सो टोटल चाइल्ड पॉपुलेशन ऑफ वेस्ट बंगाल इज 1 crore 5 lakh, ठीक है. सो अराउंड 1 crore 5 lakh इज द चाइल्ड पॉपुलेशन ऑफ वेस्ट बंगाल, विच इज़ अराउंड 11.59% ऑफ टोटल पॉपुलेशन ऑफ स्टेट. सो यहाँ पे अराउंड 11.5% जो है पॉपुलेशन ऑफ वेस्ट बंगाल इज द चाइल्ड पॉपुलेशन. द डिस्ट्रिक्ट विद हाइस्ट चाइल्ड पॉपुलेशन स्टेट इन द स्टेट इज साउथ 24 परगना. सो साउथ 24 परगना में सबसे ज़्यादा चाइल्ड पॉपुलेशन है, ठीक है. एंड लोएस्ट चाइल्ड पॉपुलेशन डिस्ट्रिक्ट इज साउथ दिनाजपुर, एंड साउथ दिनाजपुर में सबसे कम चाइल्ड पॉपुलेशन है. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस पॉइंट. एंड फाइव डिस्ट्रिक्ट्स विद हाई चाइल्ड पॉपुलेशन, साउथ 24 परगना, वी टॉक्ट अबाउट इट. सबसे ज़्यादा यहाँ पे चाइल्ड पॉपुलेशन है. उसके बाद मुर्शिदाबाद आता है, उसके बाद नॉर्थ 24 परगना आता है, उसके बाद बर्धमान आता है, देन कम्स वेस्ट मिदनापुर, ठीक है. साउथ 24 परगना, मुर्शिदाबाद, नॉर्थ 24 परगना, बर्धमान एंड वेस्ट मिदनापुर, ठीक है. देन कम्स दी फाइव डिस्ट्रिक्ट्स विद लो चाइल्ड पॉपुलेशन, ठीक है. सो सबसे कम चाइल्ड पॉपुलेशन कहाँ पर है, साउथ दिनाजपुर में, ठीक है. उसके बाद आता है दार्जिलिंग में, उसके बाद कोलकाता में है, उसके बाद कुचबिहार, पुरुलिया, ठीक है. सो दार्जिलिंग हैज़ द सेकेंड लीस्ट पॉपुलेशन ऑफ चिल्ड्रन इन स्टेट, देन कम्स कोलकाता. द चाइल्ड सेक्स रेशियो ऑफ वेस्ट बंगाल इज 956, ठीक है. सो चाइल्ड सेक्स रेशियो ऑफ वेस्ट बंगाल इज 956. सो यहाँ पे सेक्स रेशियो ऑफ वेस्ट बंगाल कितना था, 950 था, ठीक है. बट द चाइल्ड सेक्स रेशियो विच इज द एज, द चिल्ड्रेन विद द एज ग्रुप ऑफ 0 to 6 ईयर्स इज 956. So Murshidabad district of West Bengal has the highest child sex ratio. So Murshidabad is a district जहाँ पे सबसे ज़्यादा child sex ratio है, which is the 968. So this is very important. And district of Kolkata has the least child sex ratio. Again, Kolkata is the district which has the least child sex ratio. ठीक है, which is 933. So यहाँ पे we talked about it that the Kolkata had the लो सेक्स रेशियो एज वेल. सेक्स रेशियो भी यहाँ पे 908 था, एंड यहाँ पे चाइल्ड सेक्स रेशियो भी बहुत कम है, विच इज़ दी 933 ओनली. सो द फाइव डिस्ट्रिक्ट विद हाई चाइल्ड सेक्स रेशियो में आता है मुर्शिदाबाद, विच हैज़ 968 चाइल्ड सेक्स रेशियो. देन कम्स दी वेस्ट मिदनापुर, विच हैज़ दी 963 चाइल्ड सेक्स रेशियो. देन कम्स नॉर्थ साउथ 24 परगना, विच इज़ 963 अगेन. हावड़ा, नदिया, ठीक है. सो सबसे ज़्यादा चाइल्ड सेक्स रेशियो कहाँ पे है, मुर्शिदाबाद में. उसके बाद आता है वेस्ट मिदनापुर में आता है, उसके बाद साउथ 24 परगना में आता है, उसके बाद हावड़ा में आता है, उसके बाद नदिया में आता है. देन कम्स द लीस्ट पॉपुलेशन ऑफ द चाइल्ड सेक्स रेशियो. सो चाइल्ड सेक्स रेशियो जहाँ पर लीस्ट है वो क्या है, कोलकाता है, उसके बाद ईस्ट मिदनापुर है, उसके बाद कुचबिहार है, उसके बाद बांकुड़ा है, उसके बाद बर्धमान है, ठीक है. सो कोलकाता, ईस्ट मिदनापुर, यहाँ पर सेकेंड में वेस्ट मिदनापुर था. वेस्ट मिदनापुर में हाई चाइल्ड सेक्स रेशियो था, ठीक है. वेयरएज द ईस्ट मिदनापुर हैज़ दी लो चाइल्ड सेक्स रेशियो, ठीक है. देन कम्स कुचबिहार, देन कम्स बांकुड़ा, बर्धमान. सो दीज वर द मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स रिलेटेड टू द सेंसस 2011 फैक्ट्स ऑफ वेस्ट बंगाल, एंड दीज आर द सम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस. सो यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी दिया गया है. सो वेस्ट बंगाल इज द डैस मोस्ट पॉपुलस स्टेट इन वेस्ट बंगाल. सो वेस्ट बंगाल का पोजिशन क्या है सो फार एज द पॉपुलेशन इज कंसर्न्ड इन इंडिया, कॉमेंट करो कॉमेंट सेक्शन में. एज पर द सेंसस 2011, द पॉपुलेशन ऑफ वेस्ट बंगाल इज हाउ मेनी परसेंट ऑफ इंडियन पॉपुलेशन. वी टॉक्ट अबाउट इट, ठीक है. कॉमेंट इन द कॉमेंट सेक्शन द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन एज वेल.
Next is the most populous district of West Bengal is, comment karo. This is also studied in West Bengal. How many percentage of population are living in urban areas? Theek hai, so answer is C, 31.87. We talked about it as well. Which among the following districts of West Bengal has zero rural population? Theek hai, so comment karo. This is very important. This is very easy question as well. So these were all important questions related to the census 2011, and these were all important facts related to census 2011. So in the next video I'll be coming with all important facts related to the history of West Bengal. So stay tuned. So having said that, I'm concluding today's session. We'll meet again in the next video. Till then, take care. Thank you.